السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يا رب العالمين ایمان کبھی بڑھ جاتا ہے اور کبھی کم ہو جاتا ہے ہر بندے کے ایمان میں کبھی کمی آ جاتی ہے اور کبھی ایمان بڑھنے لگتا ہے ہر ایک کا ایمان ایک جیسا نہیں ہے ہمارے ہاں مسلمانوں میں ایک گروہ ایسا ہے جو کہتے ہیں کہ ایمان سب کا ایک جیسا ہے کسی پیغمبر کا ایمان اور کسی عام امتی کا ایمان دونوں کا ایمان ایک جیسا ہوتا ہے اس میں کوئی فرق نہیں حالانکہ قرآن و حدیث کا مطالعہ کیا جائے تو یہ بات غلط ہے کسی کا ایمان زیادہ ہوتا ہے کسی کا کم ہوتا ہے بلکہ ہر بندے کا ایمان کبھی بڑھنے لگتا ہے کبھی کم ہونے لگتا ہے جب ہم اللہ کے گھر میں ہوتے ہیں سنا رہے ہوتے ہیں سن رہے ہوتے ہیں تو ایمان بڑھتا رہتا ہے جب اللہ کے گھر سے نکل جائیں تو وہ ایمان کی کیفیت نہیں رہتی جو اللہ کے گھر میں بخاری شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب لوگ میرے پاس آئیں گے میں کہوں گا ہاں میں سفارش کرتا ہوں تو میں جاتے ہی اللہ کے آگے سجدے میں گر پڑوں گا فَأَحْمَدُهُ بِمَحَامِدَ لَا أَقْدِرُ عَلَيْهِ الْآنَ تو پھر اللہ کی میں وہ تعریف کروں گا جو اب مجھے نہیں آتی اس وقت میرا رب میرے دل میں ڈالے گا کہ یہ تعریف کرو پھر میں وہ تعریف کرتا رہوں گا پھر اللہ رب العزت خوش ہوگا اللہ کہے گا ارفع راسک سر اٹھائیے جو سوال کرو گے آپ کو دیا جائے گا سل توتا آپ مانگیے جس کی سفارش کریں گے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی تو میں سر اٹھاتے ہی کہوں گا ربی امت ہی اے میرے رب میں اپنی امت کی سفارش کے لیے آیا ہوں کچھ امتی جہنم میں گر چکے ہیں ان کی سفارش کے لیے آیا ہوں اللہ رب العزت فرمائے گا ان تلک من کانا فی قلبہ شعیرۃ من ایمان فاخرجہ منہا جاؤ پھر جس کے دل میں جو کے دانے کے برابر ایمان ہے اس کو جہنم سے نکال لیا جائے ان کو نکالا جائے گا پھر میں اللہ کے دربار میں آ کے سجدے میں گر پڑوں گا پھر اللہ کی تعریف کروں گا اللہ رب العزت پھر فرمائے گا اب سر اٹھائیے اب کس کی سفارش کرتے ہو اب بھی قبول کی جائے گی میں عرض کروں گا اللہ میرے ابھی بھی اس سے کمزور ایمان والے بھی ہیں اللہ رب العزت فرمائے گا ان تلک من کا نبی قلب ہی مسکال و حبت من خردل من ایمان فاخرجہ منہا جس آپ کے امتی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے اس کو بھی جہنم سے نکال لیا جائے اس کو بھی نکالا جائے گا پھر میں اللہ کے دربار میں سجدے میں گروں گا اللہ رب العزت کی پھر تعریفیں کروں گا اللہ رب العزت پھر فرمائے گا اٹھائیے سر اب بھی جس کی سفارش کرو گے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی میں پھر کہوں گا اس سے کمزور ایمان والے بھی میرے امتی ہیں میں ان کی سفارش کے لیے آیا ہوں تو اللہ رب العزت فرمائے گا ان تلک جائیے من کان فی قلبہ ادنا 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 من مثقال حبۃ من خردل من ایمان فاخرجہ من النار جاؤ جس آپ کے امتی کے دل میں رائی کے دانے سے کم پھر اس سے کم پھر اس سے بھی کم اگر ایمان ہے چنگاری ایمان والی ہے تو اس کو جہنم سے نکال لیا جائے
तो मेरी सिफारिश पे इतने कमजोर ईमान वालों को भी जहन्नम से निकाल के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। क्या माने, किसी का ईमान ज्यादा होता है किसी का कम होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है सूरत तौबा में, फअम्मल्लज़ीन आमनू फज़ादतहुम ईमानं वहुम यस्तबशिरून। जब कोई नई सूरत आसमान से उतरती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने पैगंबर पे कोई नए अहकामात उतारता है तो ईमान वालों के ईमान बढ़ जाते हैं, वहुम यस्तबशिरून, और वो खुश होना शुरू हो जाते हैं। इस तरह सूरतुल अनफाल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतुल अनफाल के आगाज में ईमानदारों का जिक्र किया है, वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। जब ईमान वालों पे अल्लाह की आयात पढ़ के सुनाई जाती है तो ईमान वालों के ईमान बढ़ जाते हैं। माना यह है कुरान और हदीस का मुताला किया जाए तो ईमान बढ़ता भी है और कम भी होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हां शान मुकाम के लिहाज से जिसका ईमान जितना ज्यादा उसकी वैल्यू उतनी ज्यादा, जिसका ईमान जितना ज्यादा बढ़ता चला जाएगा वो अल्लाह के यहां उतना ज्यादा कुरब पाता चला जाएगा। आइए आज हम तलाश करते हैं कि सबसे ज्यादा ईमान वाला कौन है। अंबिया तो है ही है, अंबिया इकराम के ईमान का तो मुकाबला हो ही नहीं सकता। उम्मतियों में से सबसे ज्यादा ईमान वाला कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पाक से मजबूर होके हिजरत के लिए निकले। जब आप उधर से निकले तो आपके साथ एक ईमान वाला है, आपके साथ एक आपका सिहाबी है, एक मोमन है जो इस सफर में आपके साथ साथ है। और चंद सालों के बाद जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक से वापस मक्का को फतह करने के लिए तशरीफ लाए हैं तो आपके साथ 10,000 से आप हैं। जब मक्का से आए हैं तो आपके साथ एक है, जब मक्का वापस गए हैं तो आपके साथ 10,000 है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में मक्का से निकलने का भी जिक्र किया है और मक्का की तरफ वापस आने का भी जिक्र किया है, लेकिन अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने आने जाने का जिक्र एक लफ्ज से किया है, वकुर रब्बी अदखिलनी मुदखला सिदकिन वाखरिजनी मुखराजा सिदकिन। अल्लाह कहता है मदीने से निकले हैं सिदक के साथ और मक्का से हिजरत के लिए आए हैं सिदक के साथ, जब उधर से निकले हैं तो साथ एक है, जब मदीना से वापस गए हैं साथ 10,000 हैं। उधर जनाबे अबू बकर सिद्दीक अकेला है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इधर जनाबे अबू बकर सिद्दीक की सदाकत को तोल दिया है 10,000 से अब्बा के साथ। यानी माना ये जनाबे अबू बकर सिद्दीक के ईमान को तोला जाए 10,000 से अब्बा के साथ तो जनाबे अबू बकर सिद्दीक का ईमान 10,000 से अब्बा के मुकाबले में भी ज्यादा है। इसलिए जनाबे उमर फरूक रदी अल्लाह ताला ने फरमाया करते थे हयाते सियाबा में, अल्लामा जुबैर अली ज़ई रहिमहुल्लाह ताला फजाइले सियाबा में लाए, मुसनद अहमद में है, शुआबुल ईमान में फरमाया करते थे लोगों, लौ वुज़िना ईमान अबी बकर बीईमानी अहलिल अर्ज़ी लराजा ईमानु अबी बकरिन। अगर जनाबे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो के ईमान को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए और दूसरे पलड़े के अंदर सारे सहाबा के ईमान को रखा जाए, लाख से ज्यादा सहाबा इकराम है, लाख से ज्यादा सहाबा के ईमान को तराजू के एक पलड़े में रखा जाए और उनके मुकाबले में जनाबे अबू बकर सिद्दीक अकेले के ईमान को तोल दिया जाए तो फरमाते हैं लराजा हा ईमानो अबी बकरेन, अबू बकर सिद्दीक का ईमान सारे सहाबा से ज्यादा है। जनाबे अबू बकर सिद्दीक को ये शान और मुकाम क्यों मिला है? उनके पास ईमान मजबूत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबे अबू बकर सिद्दीक के ईमान को अपने ईमान के साथ मिलाया करते थे। जब आप अपने ईमान का जिक्र करते साथ ही आप
जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के ईमान का तस्करा किया करते थे। रिवायत सही बुखारी सही मुस्लिम तिर्मिज़ी निसाई इब्ने माजा में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा में तशरीफ फरमाए हैं। आपने बड़ा अजीबो गरीब एक वाक्या सुनाया। आपने फरमाया बैनमा रजुल यसूकु बकरा, एक आदमी एक गाय लेकर जा रहा है, गाय लेके जा रहा है, थक गया, राकी बहा तो वो गाय पे सवार हो गया, फजारा बहा साथ उसको मारने लगा आगे चलो, तो उसने पीछे मुड़ के देखा और उसने कहा इन्ना लम नुखलक लिहाजा, ए मेरे मालिक अल्लाह ने हमें सवारी के लिए पैदा नहीं किया। अगर आपने सवारी करनी है गधा ले लीजिए, घोड़ा ले लीजिए, ऊंट ले लीजिए, हमें अल्लाह ने सवारी के लिए पैदा नहीं किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाक्या सुना रहे हैं। साहबा इकराम बोले सुभान अल्लाह बकरतुन ततकल्लमु, सुभान अल्लाह कितनी अजीब बात है, एक गाय भी बातें करती है इंसानों की तरह, गाय भी अरबी बोलती है इंसानों की तरह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह सुना तो आपने फरमाया काश इस मजलस में मेरे अबू बकर उमर होते तो वो इतनी बात भी ना करते कि अजीब बात है गाय भी बातें करती है। फइन्नी उमिनु बिहादा आना व अबू बकरन व उमरू, ओ मेरे साहबा तुम ताज्जुब का इजहार कर रहे हो लेकिन इस वाक्या पे मेरा भी ईमान है, मेरे अबू बकर का भी ईमान है, मेरे उमर का भी ईमान है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ईमान के साथ जनाबे अबू बकर सिद्दीक के ईमान को जिक्र किया है, हालांकि उस मजलस में नहीं थे, जानते थे जब मेरी जबान से ये बात निकल गई है कोई और माने ना माने इस पे अबू बकर का ईमान जरूर होगा। इसलिए जनाबे अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाया करते थे ऐ उमर ऐ जनाबे सिद्दीक तुमसे तो मेरे प्यारे नबी इतना प्यार किया करते थे, जब भी आप अपना जिक्र करते तो अपने साथ अल्लाह के रसूल तुम्हारा जिक्र जरूर किया करते थे। फरमाया करते थे दखल तो आना बाबू बकर व उमर, फला बीमार हुआ उसकी तीमारदारी के लिए मैं गया, मेरा अबू बकर गया, मेरा उमर गया। खरज तू आना बाबू बकर व उमर, हम मदीना से बाहर निकले जब मैं निकला मेरे साथ अबू बकर थे उमर थे। जब आप किसी ईमान की बात का तस्करा करते तो आप फरमाते इस पे मेरा भी ईमान है, मेरे अबू बकर का भी ईमान है, मेरे उमर का भी ईमान है। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाबे सिद्दीक के ईमान पे इतना यकीन था। सही और बुखारी की एक और रिवायत, आप फरमाते एक भेड़िया बकरियां चरा रहा है, अचानक ही ना एक आदमी बकरियां चरा रहा है, भेड़िए ने उस बकरियों के रेवड़ पे हमला कर दिया, हमला किया, एक बकरी उठाई और चलता बड़ा। अब चरवाहा देख रहा तो उसने डंडा पकड़ा वो भेड़िए के पीछे पीछे, अब बकरी उठा के वो कैसे भागता, बकरी उसने छीन ली, भेड़िया थोड़ा सा हटके उसने बात की, उसने कहा इज्जत जंतनी तूने मुझसे मेरी खुराक खरीद ली है, छीन ली है, अल्लाह ने मुझे रोजी दी तूने छीन ली है। उस वक्त क्या होगा जब ला राइया लहा इल्ला गैरी, जिस वक्त मेरे सिवा बकरियों का कुछ चरवाहा नहीं होगा। उस वक्त को भी याद करो जब वक्त आएगा बकरियों के चरवाहे भेड़िए होंगे। वो अपनी बकरी भूल गया, उसने कहा जे बुनिया तकल्लमू, भेड़िया भी इंसानों की तरह बातें करता है, भेड़िया भी बातें करता है। साहबा ने फिर फरमाया सुभान अल्लाह कितनी अजीब बात है, एक भेड़िया भी इंसानों की तरह बातें करता है। आपने फिर फरमाया काश इस मजलस के अंदर अबू बकर उमर होते तो वो ये बात भी ना करते, सुनो तुम ताज्जुब का इजहार कर रहे हो, इन्नी उमिनु बिहाजा अना बाबू बकरन व उमरू, इस बात पे मेरा भी ईमान है, जैसे मेरा ईमान है वैसे मेरे अबू बकर का भी ईमान है, मेरे उमर का भी ईमान है। मक्का पाक के अंदर तो बातें उसी वक्त होना शुरू हो गई थी, लोग हैरान उसी वक्त हुए थे, मक्का वालों
है क्यामत उसी वक्त ही टूटी थी जब जनाबे अबू बकर सिद्दीक ईमान लाए थे। सैयदा खदीजा ईमान ला चुकी हैं, आपकी जौजा मोहतरमा जो हुई आपके घर के अंदर जो हुई, इस पे लोगों ने ताज्जुब नहीं किया, क्यामत नहीं टूटी, जनाबे अली पाक ईमान ला चुके हैं, 8-10 साल की उम्र है, आपके घर में परवरिश पा रहे हैं, तो ईमान ला चुके हैं, लोगों में क्यामत नहीं टूटी। सैयदना जैद आपके गुलाम हैं, ईमान ला चुके हैं, उन्होंने तो ईमान लाना ही था, आपके गुलाम जो हुए, मक्का वालों पे क्यामत उसी वक्त टूटी थी जब बाहर से अबू बकर सिद्दीक ईमान लाए थे। सबसे पहले बाहर से ईमान लाने वाले जनाबे सिद्दीक थे। हालांकि जब आपने नबूवत का ऐलान किया जनाबे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला नो मक्का पाक में नहीं थे। रात को बिजनेस से वापस आए हैं, जब वापस आए सुबह सवेरे इनके दोस्त हकीम बिन हिजाम मिले, कहा अबू बकर कल यार बड़ा अजीब वाक्या पेश आया है। कहा क्या हुआ है? कहा जो आपके दोस्त है ना बचपन के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने कल नबुव्वत का ऐलान कर दिया, उन्होंने कहा है कि मुझे अल्लाह ने अपना रसूल बना लिया है। कितनी अजीब बात है। लेकिन हकीम कहता है ताज्जुब वाली कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना, आपके दोस्त की इस गलत बात को किसी ने भी तस्लीम नहीं किया, कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं हुआ। जनाबे अबू बकर सिद्दीक दुकान से उठे, दुकान उसी तरह खुली है, सीधे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे पहुंचे, दरवाजे को दस्तक दी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान बाहर आए। आपको तो सारी रात नींद नहीं आई थी। कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मेरे दोस्त, क्या आपने नबुव्वत का ऐलान कर दिया है? कि आपने कल फरमाया कि अल्लाह ने मुझे अपना रसूल बना लिया है? नबी अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू बरस पड़े। कहा हां अबू बकर, अल्लाह ने मुझे रसूल बना दिया है, लेकिन मेरी कौम के लोगों ने मुझे मानने से इनकार कर दिया है। ये लोग जो मुझसे अपने फैसले करवाया करते थे, जो मुझे सादको अमीन कहने वाले थे, एकदम सारा इलाका मेरा दुश्मन हो गया। जनाबे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फौरन बोले, अर्ज करते हैं ऐ अल्लाह के रसूल, मक्का वालों ने अगर आपको नहीं माना तो अबू बकर सिद्दीक ने मान लिया है। मैं गवाही देता हूं जिसने बचपन से लेके जवानी तक आपकी जिंदगी में झूठ नहीं देखा, जो अल्लाह के बंदों से झूठ नहीं बोलता, वो अल्लाह की जात के बारे में कैसे झूठ बोल सकता है? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक ला व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा इलाह कोई नहीं, और आप अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल है। जब परेशानी के आलम में कोई तसल्ली देने वाला हो ना, तो ये अदा बंदे को बड़ी याद रहती है। बुखारी शरीफ में मैंने आज ही पढ़ा है, सैयदना अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, जनाबे अबू बकर सिद्दीक का किसी सहाबी से कुछ चपकलस को झगड़ा हो गया, नबी अलैहिस्सलाम को इत्तला दी गई, फरमाते हैं गाजी बा रसूलुल्लाह, आप सुनते ही गुस्से में आ गए, आंखों में खून उतर आया। कहा ओ बिलाल सबको इकट्ठा करो। आपने खुतबा इरशाद फरमाया, आपने फरमाया हल अंतुम तारिकुली साहिबी, हल अंतुम तारिकुली साहिबी, ओ मेरे साथियों, क्या तुम मेरी खातर मेरे साहिब को नहीं छोड़ सकते? मेरे साहिब को तुम मेरी खातर छोड़ नहीं सकते कि तुम इनको सताओ ना। अरसलनी अल्लाहु बिल हुदा व दीनिल हक, मुझे अल्लाह ने सच्चा दीन दिया था, और मैंने वो सच्चा दीन जब तुम में पेश किया, मैंने कहा या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया, ओ कायनात के लोगों, मुझे अल्लाह ने अपना रसूल बना लिया है। कुल तुम कज़बता वकाल अबू बकर सदकता, उस वक्त तुम सब कह रहे थे झूठ बोल रहे हो, सिर्फ अकेला मेरा अबू बकर था जो कह रहा था आप सच कह रहे। उस वक्त मुझे तसल्ली देने वाला, मेरा सहारा बनने वाला मेरा अबू बकर ही था, और सिर्फ ईमान ही नहीं लाए थे, वासानी बी नफ्से ही व माले ही, और अबू बकर ने मुझ पे अपना माल भी कुर्बान किया और अपने आप को भी कुर्बान कर दिया था।
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जिस तरह अबू बकर सिद्दीक ईमान लाए हैं वैसे ही ईमान लाने की कोशिश कीजिए। आप गए मेराज पे, वापस आए, घर वालों को बताया, घर वालों ने मशवरा किया कि ये बात आप बाहर ना करना। किसी ने आपकी ये बात नहीं माननी? कहा ये तो मैंने बात करनी ही करनी है, आप बैतुल्लाह में अल्लाह के घर में तशरीफ लाए। कहा मक्का वालों आओ, तुम्हें मैं एक अजीब बात सुनाता हूं। सारे आ गए, उनमें अबू जाल भी है। कहा रात को मेरे पास फरिश्तों के सरदार जिब्रील अमीन आए थे और वो मुझे रात को यहां से बैतुल मकदस ले गए। उधर फिर अंबिया को अल्लाह ने जमा किया, मैंने उनको नमाज पढ़ाई, फिर सीढ़ी लाई गई और सीढ़ी पे चढ़ के फिर जिब्रील अमीन मुझे पहले आसमान पे ले गए, फिर दूसरे आसमान पे, फिर तीसरे पे, सातों आसमान, फिर मेरे लिए जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, फिर मैंने जन्नत की सैर की, फिर मैं अपने रब से हम कलाम हुआ, अल्लाह ने मुझे डायरेक्ट मुझसे बात की, गुफ्तगू की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सारा वाक्या सुना रहे हैं और अबू जहल इस उम्मत का फिरौन कह के लगाने लगा। उठा, कहा आज जो हमारे हाथ बात आई है ना, नया तो मुसलमान होना कोई नहीं, पुराना भी नहीं रहेगा। उधर से निकला गया, बैतुल्लाह से बाहर निकलते ही पहली मुलाकात हो गई जनाबे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु से। याद रखिए ये कोई इत्तेफाक की बात नहीं है, दुनिया में इत्तेफाक से कुछ नहीं होता, जो होता है अल्लाह के अमर से होता है, अल्लाह के हुक्म से होता है। इस उम्मत का सबसे बड़ा काफर, सबसे बड़ा फिरौन आने वाला है, आया किसके पास है? जो सबसे मजबूत ईमान वाला है। अबू बकर यहां से अगर शाम जाना हो तो कितना वक्त चाहिए? कहा महीना लग जाएगा। कहा अगर कोई कहे कि मैं रातों रात शाम गया उधर से वापस आ गया, कहा यह कैसे हो सकता है? कहा तेरे साथी ने तो इससे बड़ी बात की है। कहा वो क्या? कहा मैं सिर्फ बैतुल मक्दस ही नहीं गया, उधर से मैंने आसमानों की सैर की, पहले आसमान, दूसरे, सातों आसमान की सैर की, फिर जन्नत की सैर की, फिर अल्लाह से बात की और रातों रात ही वापस आ गया। जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अबू जाल सुन ले, अगर दुनिया का कोई आदमी ये बात करे तो झूठ है, अगर मेरे महबूब पैगंबर ने फरमाई है तो ये सच है, क्योंकि सबकी बात गलत हो सकती है, मेरे महबूब पैगंबर की जो भी बात हो मेरी अकल माने तब भी ठीक है, अकल ना माने तब भी ठीक है। हम अपने महबूब पैगंबर पे ईमान लाए हैं, अपनी अकलों पे ईमान नहीं लाए। तो मैं आज यही दरखास्त करूंगा, जो कहते हैं ना कब्र का अजाब अकल में नहीं आता, अकल की वजह से हदीसे पाक रद्द मत कीजिए। जो बात अकल में ना आए उस हदीस से पाक को जनाबे सिद्दीक के दरवाजे पे लेके जाओ, जनाबे सिद्दीक से मना सीखो। कोई कहते हैं 1000 फकी मिलके इस हदीस को रद्द कर रहे थे, 1000 क्या है, 1,00,000 फकी भी मिल जाए अल्लाह की कसम है, उनको गलती लग सकती है, उनकी बातें, उनकी फिक्र, उनकी सोचें गलती खा सकती हैं। अगर गलती से पाक अल्लाह ने कोई जात बनाई है तो वो मेरे और आपके पीरो मुर्शिद जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाबे अबू बकर सिद्दीक का ये ईमान है, सबसे मजबूत ईमान वाले जनाबे अबू बकर सिद्दीक। आपने क्या फरमाया, ला तुसाहिब इल्ला मुमिनन वला याकुल तामक इल्ला तकीयन। खुश नसीब है वो आदमी कि जिसका खाना नेक लोग खाते हैं। आप फरमाते कोशिश करो तुम्हारे दस्तरखान पे कोई नेक आदमी खाना खाए, और अगर साथी बनाना चाहो, दोस्त बनाना चाहो, दोस्त उसको बनाओ जो ईमानदार है। ईमानदार की दोस्ती इख्तियार कीजिए, मोमन को दोस्त बनाओ। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सफर करना है और आपको सफर के लिए साथी चाहिए, और नबी अलैहि सलाम का साथी आप अपनी मर्जी से नहीं बनाते, उसको बनाते हैं जो दिलों के राज भी जानता है, दिल में झांक के देखता है इसके दिल में क्या छुपा हुआ है। आप जनाबे सिद्दीक के दिल के बारे में बातें लोग करते हैं,
कि वो ऊपर ऊपर से ईमान लाए थे। देखिए नबी अलैहिस्सलाम को सफरे हिजरत के लिए साथी की जरूरत है। अल्लाह पाक ने फरमाया, ऐ मेरे पैगंबर अपना बिस्तर अली को दे दो और इस सफर का साथी जनाबे अबूबकर सिद्दीक को बना लो। जनाबे अबूबकर सिद्दीक इस उम्मत में से सबसे मजबूत ईमान वाले, इसलिए आपका साथ मिले। और कैसे ईमान वाले थे, सैयदा अस्मा फरमाती हैं, उस दिन घर के अंदर जितनी दौलत थी मेरा बाबा सारी दौलत ही साथ ले गया। सफर पे जाते हुए आप कई सैर के लिए बैरून मुल्क जाते हैं, खुला खर्चा लेकर जाते हैं। जनाबे अबूबकर सिद्दीक का ईमान वो है, अपने बच्चों से भी ज्यादा अपने पैगंबर से मोहब्बत करते हैं, अपनी औलाद से भी ज्यादा, अपने मां बाप से भी ज्यादा अपने प्यारे नबी से मोहब्बत करते हैं। सैयदा अस्मा बिनते अबी बकर फरमाती हैं, मेरे बाबा ने हमारे लिए एक सिक्का भी नहीं छोड़ा, जितने पैसे थे सबको बांधा और साथ ले गए। मेरे दादा जान अबू कुहाफा ने पूछा, अस्मा बेटा मुझे लगता है अबू बकर ने हमारे लिए कुछ नहीं छोड़ा होगा। कुछ नहीं छोड़ा होगा, कहती है मैंने कंकरियों को कपड़े में बांधा। मेरे दादा जान नबीना थे, मैंने उनका हाथ कपड़े के ऊपर से लगाया, कहा दादा जान आप परेशान ना हो, मेरे बाबा हमारे लिए बहुत कुछ छोड़ गए। कंकरियों को हाथ लगाया, कहते मां तरा कलना शैयन, अल्लाह की कसम मेरे बाबा ने सफर में जाने के बाद हमारे लिए एक चांदी का सिक्का भी नहीं छोड़ा था। नेक लोग हों, नेक लोग पैसा भी नेक रास्ते पे लगवाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक में पहुंचे, आपने सबसे पहले मस्जिद बनाने का प्रोग्राम बनाया। एक जगह आपको पसंद आई, पूछा ये जगह किसकी है, यतीम दो बच्चों की है। उन्होंने कहा आप इस जगह को पसंद कीजिए, अल्लाह के रसूल हम आपको तोहफा देते हैं। कहा नहीं, तोहफा हम नहीं लेंगे, हम ये मस्जिद की जगह तुमसे खरीदेंगे। और जगह खरीदी गई और सारे पैसे नबी अलैहिस्सलाम ने जनाबे अबूबकर सिद्दीक के मस्जिद पे लगवा दिए। और आज तक मस्जिद में जितनी देर तक नमाजें पढ़ी जाएंगी जनाबे अबूबकर सिद्दीक के खाते में नेकी लिखी जाएंगी। सूरज पे थूकने से सूरज चांद को फर्क नहीं पड़ता, उनका कुछ नहीं जाता। तुम्हारी अपनी किस्मत माड़ी है जो जनाबे सिद्दीक के ईमान पे उंगलियां उठा रहे हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए जिंदगी का आखिरी खुतबा दे रहे हैं। आपने फरमाया इन्ना मिन्ना मन्नन्नासी फी सोहबती व मालिही अबा बकरन, जिस जिसने मुझ पे एहसान किए सबके बदले मैंने चुका दिए, सिर्फ एक ऐसा मेरा साथी है जिसके एहसानों के बदले मैं दुनिया में नहीं दे सका, क्यामत के दिन मेरा अल्लाह देगा। ऐ मेरे सहाबा मैं जा रहा हूं, ला यबकियन्ना फिल मस्जिदी बाबुन इल्ला सुत्ता इल्ला बाबा अबी बकरिन, जिन जिन के दरवाजे मस्जिद में खुलते हैं सबके दरवाजे बंद कर देना, लेकिन मेरे अबू बकर के दरवाजे को बंद ना करना। जनाबे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने जो मस्जिद का टुकड़ा खरीदा था उसके बारे में अल्लाह बोला, ऐ मेरे पैगंबर कह दीजिए मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, जहां मिंबर है और जहां आपका हुजरा है ये मस्जिद की जगह को तेरे रब ने तुम्हारे लिए जन्नत का टुकड़ा बना दिया है। उस जन्नत के टुकड़े को खरीदने वाले जनाबे अबूबकर सिद्दीक थे, इसलिए सबसे मजबूत ईमान वाले जनाबे अबूबकर सिद्दीक हैं। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ला यदखुलुल जन्नत इल्ला मुमिनुन, जन्नत में वो जाता है जो ईमानदार हो। जन्नत में दाखला सिर्फ ईमानदारों का है, ईमानदार जन्नत में जाएंगे। मैं कुर्बान जाऊं मेरे रब के फैसले कैसे हैं, मेरा और आपका सबका फैसला क्यामत के दिन होगा कौन जन्नत में जाता है और कौन अल्लाह ना करे दूसरी तरफ जाता है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के साथ अबू बकर उमर को सुला के अल्लाह ने साबित कर दिया है कि इन दोनों का फैसला मैं दुनिया में कर रहा हूं कि ये आज भी जन्नत में मदफून है, ये आज भी जन्नत में सोए हुए हैं। और सबकी
जन्नत की तरफ से दरवाजा खुलता है कब्र में जाने के बाद। अबू बकर सिद्दीक तेरी अजमत को सलाम है, नबी अलैहिस्सलाम जन्नत से दरवाजा खोल गए हैं अपनी जिंदगी में ही। कहा अबू बकर का दरवाजा बंद ना करना, ये हैं इस उम्मत से के सबसे मजबूत ईमान वाले। इसलिए उमर फारूक कहा करते थे, मैंने कई दफा अल्लाह से ये आरजू जाहिर की, ए अल्लाह काश तू मुझे उमर ना बनाता, तू मुझे अबू बकर के सीने का एक बाल बना देता। किसी ने पूछा ए उमर तुम अफजल हो या अबू बकर अफजल है, कहा खामोश हो जाओ, मेरा भला अबू बकर से मुकाबला कैसे हो सकता है, मेरी सारी जिंदगी की नेकियां इबादतें एक तरफ और अबू बकर सिद्दीक की एक रात की इबादत एक तरफ, मेरी सारी जिंदगी की इबादतें अबू बकर सिद्दीक की एक रात की नेकियों का मुकाबला नहीं कर सकती। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सहाबा से सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें उनके नक्शे कदम पे चलाए, उनकी तरह अपने महबूब पैगम्बर से मोहब्बत प्यार करने की तौफीक अता फरमाए। वकूल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइर। बीमारों के लिए दुआ की दरख्वास्त हुई है, दुआ कीजिए अल्लाह पाक तमाम बीमारों को सेहत कामिल अजल अता फरमाए। हमारे साथी दस्तार खान साहब, उनके वालदैन बीमार हैं, उनके लिए दुआ कीजिए। जो भी साथी बीमार हैं, वालदैन बीमार हैं या ख़ुद बीमार हैं, अल्लाह सबको शिफाए कामिल अजल अता फरमाए। आज एक अपील आपके सामने करनी है इसी मस्जिद के लिए। आप जानते हैं स्पीकर चेंज करवाए थे, स्पीकरों का काम ऊपर वाले बड़े स्पीकर भी और छोटे स्पीकर भी, उनका ये बिल काफ़ी दिनों से रह रहा है 1,09,900 रुपये। तो ये इंशाल्लाह आज हमने अदा करना है, मेरे समेत सारे साथी तावन करके जाएं। 2,000 रुपया इंशाल्लाह मैं अपनी तरफ से तावन करता हूँ, ये भी आपके दिए हुए तहफ़ ही होते हैं, वगरना मौलवी कहाँ से सदका करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत सब का दिया हुआ माल कबूल व मंजूर फरमाए। तो सारे साथी बाद में तावन करके जाएं ताकि ये स्पीकरों का बिल आज अदा हो जाए। इन्नल हमदलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लला व मन युदलिलहु फला हादियला, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीकला व أشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اور ایک خصوصی اعلان ہے کہ اگلا جمعہ انشاءاللہ इसी मस्जिद में उस्ताद मोहतरम मौलाना मोहम्मद अकरम जायद साहब वो इरशाद फरमाएंगे, तो सारे साथी वक्त पे आने की कोशिश करें। अल्लाह के नाम पे मैंने इंतज़ामिया से ये एक जुमे की रुख्सत ली है, तो इंशाल्लाह हमारा जुमा अहमद मस्जिद मॉडल टाउन में हर साल मुहर्रम में होता है। पिछली दफ़ा उनको नहीं वक्त दिया था, तो इस दफ़ा काफ़ी इसरार की वजह से मैंने ये छुट्टी ली है। तो सारे साथी आप इधर ही वक्त पे आने की कोशिश किया करें, टाइम से पहले तशरीफ़ लाया करें, हाज़िरी लगवाने की पूरी कोशिश किया करें। पठान लोग पहले आ जाते हैं और पंजाबी अक्सर बाद में आ रहे हैं,
तो तवज्जो करें आप भी, अंदर ठंडी हवा लेने की कोशिश करें। काफ़ी देर हो गई है, बाहर कई चेहरे देखते हैं जो बाहर ही आते हैं और बाहर से ही चले जाते हैं, तो आप भी अंदर तशरीफ़ लाया करें, वक्त पे तशरीफ़ लाया करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब का आना जाना कबूल फरमाए, ज़रिया नजात बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की आखरत, दुनिया और आखरत बेहतर बनाए। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي المرضى اشف مرضاتنا ومرضات المسلمين اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।